Good morning, students. How are you? I hope all are fine. Today I will teach you English. English में students, do you know sound? साउंड चल रही थी ना हमारी. साउंड आपको करा दी थी मैंने ए और ई दोनों की करा दी थी. साउंड ए और ई करा दी. आज हम कराएंगे आई. ठीक है, वही ये वॉवेल्स हैं. आपको पता होगा ना वॉवेल्स कितने हैं? 5. ए ई आई ओ यू. ए ई की हो चुकी है आपकी स्पेलिंग. अब आज हम कराएंगे आई की मीनिंग. ओके, देखिए स्टूडेंट्स, साउंड ऑफ आई. ठीक है, इसमें ये रेड लाइन हो रही हैं. अब इनमें क्या आएगा? आई. पी आई जी. क्या बनेगा? पी आई जी, यानी आई की ध्वनि पे ग. पे ग. एस आई टी सिट. से आई ए. ठीक है, ये ध्वनि होती हैं. के आई टी किट. पी आई एन पिन. एच आई टी हिट. बी आई जी बिग. एल आई पी लिप. बी आई एन बिन. डब्ल्यू आई एन विन. एन आई बी निब. इन सब में क्या आएगा? आई आएगा. और ये आई रेड पेन से मैं बना रही हूँ कि अंडरलाइन आपको दिखाई दे जाए. इनको करने के बाद फिर इनको आप क्या करेंगे? स्पेलिंग को लर्न करेंगे. ठीक है, इनमें क्या लिखना है आपको? आई लिखना है नीचे. अब आप यहाँ खुद लिखना. ठीक है, 3-4 में मैंने लिख दिया है. अब आप लिखेंगे. पेज नंबर 13 आपकी बुक है इंग्लिश एक्सप्रेस वाली. इसमें वॉवेल साउंड ऑफ आई. क्या है? वॉवेल साउंड ऑफ आई. इसमें भी क्या है? एस आई टी सिट. एच आई टी हिट. एल आई डी लिड. के आई टी किट. सिट मीन्स बैठना. हिट मीन्स मारना. एल आई डी लिड मीन्स ढक्कन. के आई टी किट. ठीक है, किट पेन की बॉक्स, उनको क्या बोलते हैं हम? किट. पी आई एन पिन. टी आई एन टिन, जो डिब्बा होता है उसे टिन. बी आई एन बिन, डस्टबिन वाला डिब्बा होता है ना, बिन. और एफ आई एन फिन मीन्स पंख. एफ आई एन फिन. फिन मीन्स क्या है? इसके पंख. ठीक है, ये आप यहाँ सी डब्ल्यू 5 10 20. ओके, ये जो मैंने आपको पढ़ाया है ये आपको घर पढ़ना है.